माय सेल्फ तिवारी सुनीता गोइंग टू लर्न भाषा सज्जता दैट इज पार्ट टू इन द प्रीवियस वीडियो वी हैव लर्न द साउंड्स एंड वोवेल्स हाउ मेनी वोवेल्स आर देयर 13 वोवेल्स एंड 33 कॉन्सोनेंट्स आर देयर विसर्ग एंड हलंत दिस बेसिक नॉलेज आई हैव गिवन टू यू नाउ थ्री सेक्शंस वी हैव ऑलरेडी लर्न नाउ गोइंग टू लर्न फोर You have to concentrate here. This is the four number vowels. Vowels that mean consonant. जो आप A B C D में A E I O U जो vowel होता है उसको छोड़ के बाकी के जो word होते हैं वो consonant आप समझते हैं. यहाँ पे 13 vowel जो मैंने आपको previous video में सिखाया है वहाँ पे आपने सिखा है A A E E A I R U R U और रू ठीक है छोटा रू भी होता है और बड़ा रू भी होता है रू होता है इस तरह से आपने 13 वोवेल सीखे उस सब को छोड़ के बाकी जो है 33 कॉन्सोनेंट्स है व्यंजन के व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ व्यंजन आई एम गोइंग टू रिवाइज इट इन प्रीवियस वीडियो आपने डेफिनेशन देखा था उसके आगे का देखिए द साउंड लेटर साउंड दैट मीन लेटर व्हिच कैन बी क्लियरली प्रोनाउंस्ड ओनली विद द हेल्प ऑफ वोवेल इज नॉन एज कॉन्सोनेंट ठीक है वोवेल के हेल्प से आप कॉन्सोनेंट को फ्रीली प्रोनाउंस कर रहे हो उसे क्या कहते हैं कॉन्सोनेंट राइट फ्रीली प्रोनाउंस दैट मीन क में अ ऐड होता है तो क ख ग घ ठीक है आपने बीच में क के साथ में ऐड क्या किया है वोवेल भी ऐड किया हुआ है ये आपका वोवेल है तो कॉन्सोनेंट को आप क्लियरली और फ्रीली प्रोनाउंस करते हो विद द हेल्प ऑफ वोवेल It's called consonant, right? Now tell me how many consonants are there? There are 33 consonants, right? And which are they? They are K to H. Okay, you know the varnamala. Varnamala, I have sent you a PDF. In that, I have given you K se aur gya tak likha hua letter diya hua hai aur kis tarah se wo divide hota hai. Antastha, usma, swara, varna sthanani inne jo diya hua hai. तो आपको उसमें फाइंड आउट करना है क से ह तक जो भी व्यंजन लिखे हुए हैं वो 33 कॉन्सोनेंट संस्कृत में मान्य है ठीक है बाकी वाला जो है मैं आपको आगे के वीडियो में समझाऊंगी कि उसमें डिफरेंस क्या है देन फाइव नंबर है व्यंजनाना प्रकार ओके तो व्यंजन के प्रकार कैसे होते हैं और कौन कौन से होते हैं तो लेट अंडरस्टैंड विद दिस टेबल राइट स्टूडेंट्स लेट अस ट्राई To develop some understanding of Sanskrit language. Now open your book, textbook, Sanskrit textbook, and page number 43. Right? Page number 43, Bhasha Sajjata, chapter number 9. And it is grammatical point, right? You have to observe activity number 1 that is given on the page number 43. And this is read the words given below and given below without touching the lips, right? आपको lips को touch किए बिना ये words बोलने हैं. Which are they? मनोज, पठति, भारत, फलम and बभुव. Okay students, let's try to speak these words. And the activity number 2, read the following words without touching the tongue and the teeth. ये जो words आपको दिए हुए हैं नीचे वाले activity number 2 में, that you have to speak without touching the tongue and the teeth. आपको बोल के दिखाना है कैसे होगा बोल के बताओ. You are able to speak this word without touching your teeth and tongue. Tatpar, dadati, dhanam and bandha. Okay. Could you read these words? Why? No. ठीक है आप इसको नहीं पढ़ पा रहे हो. Why you are not able to read it? Find out the reason and write it in your notebook and let me know what is the reason. That you are not able to speak this word without touching lips and these words without touching lips, sorry, tongue and teeth, right? This is your activity 1 and 2.
Now students, let's understand this table, and that is Varnasthanani. That you have learned in previous video, vowel and consonant. These are 13 vowels and 33 consonants are there. Now let's understand this table, which is given on the page number 43. You have to observe it also. Now concentrate on this table. This table is divided in three parts. First is place. Second is vowel, and third is consonant. Right? Place. How we can divide it in place? The first place is guttural. The second is palatal, that means serrated, and third is cerebrate. Fourth is dental and labial. Five number is labial. Right? These are the places of our mouth. जो हमारे हम अपने मुंह से जो भी वर्ड प्रोड्यूस करते हैं और उसको कौन कौन से स्थान से प्रोड्यूस करते हैं, हमारे माउथ के कौन कौन से प्लेस से हम प्रोड्यूस करते हैं, वो ये सारा प्लेसेस के नेम दिए हुए हैं. गुटुरल, दैट मीन गुटुरल का जो वर्ड होता है वो हम अपने कंठ अपने गले से जो प्रोड्यूस करते हैं उसे हम कहते हैं गुटुरल. पैलेटल, थोड़ा सा उसके आगे का भाग. जो हमने फाइव पार्ट बताए हैं आपको, एक टेबल आपको एक पिक्चर भेजी है मैंने, जिसमें पीडीएफ है, एक पिक्चर है जिसमें माउथ बनाया हुआ है और माउथ की जगह पे फाइव आपको डॉट दिए हुए हैं, वो है प्लेस. राइट, फाइव प्लेसेस हैं. फर्स्ट प्लेस फाइव नंबर में जो दिया हुआ है वो गुटुरा है, मतलब कंठ का स्थान है यहाँ पे. उसके बाद है पैलेटल, मतलब उसके आगे कंठ के थोड़ा सा आगे का भाग, वहां से आप जो भी लेटर प्रोड्यूस करते हो वो होता है पैलेटल. और सेरेटल, देन सेरेब्रेट है. सेरेब्रेट दैट मींस उसके आगे थोड़ा, जैसे कि हम रू बोल रहे हैं, रो बोल रहे हैं, उस तरह से. तो ये सेरेब्रेट है. देन डेंटल, व्हेन यू आर यूजिंग योर टीथ टू प्रोड्यूस द वर्ड्स इट इज डेंटल. राइट, और लैबियल दैट मीन लिप्स, व्हेन यू आर यूजिंग योर लिप्स टू प्रोड्यूस द लेटर्स इट इज द प्लेस ऑफ लैबियल. राइट, तो आपको प्लेस समझ में आ गया. अब आपको वोवेल समझना है. वोवेल कैसे होते हैं? सॉफ्ट एंड हार्ड वोवेल. राइट, सॉफ्ट वोवेल एंड हार्ड वोवेल. वोवेल आपको मैंने बताया 13 होते हैं, लेकिन दिस 13 लेटर्स आर डिवाइडेड इन टू पार्ट्स एंड दैट आर सॉफ्ट एंड हार्ड. राइट, सॉफ्ट में कितने पार्ट है, उसमें भी है. सॉफ्ट के अंदर भी शॉर्ट, लॉन्ग एंड संधि लॉन्ग, इसको हम बोलेंगे शॉर्ट वोवेल सॉफ्ट में. Then long vowel and then sandhi long. Now hard, hard में भी आपको बताया गया यहाँ पे letters दिए हुए हैं, divide हुआ है. Then soft consonant and hard consonant. Right? Soft consonant and hard consonant. Soft का part दिया हुआ है and hard का भी part दिया हुआ है. आपको ये याद करना है, ये पूरा table you. This whole table you have to learn carefully and write it in your notebook. आपको exam में MCQ type के question या fill in the blanks type के question में ये सारे table की place पूछ सकते हैं. ये vowel किस type का है, soft है या hard है, ये भी पूछ सकते हैं. Consonant ये अगर पूछेंगे कि describe the this consonant soft consonant, which letters are coming in the soft consonant. So what you have to write? You have to write this portion, right? G, G, Ang, Ch, Jh, sorry, Jh, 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 Y, D, Dh, Ar, D, Dh, N, G, G, M. So these are the consonants. And which type of consonants are there? Soft consonants are there. These letters are from soft consonants. Okay. Now let understand the letters, how you have to pronounce these letters by the using of our place of mouth. Right, how you have to use this place of mouth while you are going to speak these letters. Right, first is vowel. Place kaun sa hai? Guttural.
कंठ से आपने प्रोनाउंस किए, तो कंठ से सॉफ्ट वोवेल आपने बोला अ आ ए, हार्ड वोवेल आपने बोला, हार्ड कॉन्सोनेंट बोला क ख, सॉफ्ट कॉन्सोनेंट बोला ग घ ख, राइट। अब यहां पे है पैलेटल, पैलेटल दैट मीन द अपर पार्ट ऑफ द जो ये हमारे कंठ का ऊपर का भाग होता है वहां से जब हम प्रोनाउंस कर रहे हैं वो लेटर यहाँ पे आप सीखोगे, दैट इज पैलेटल, ये है ई। आप प्रोनाउंस करके दो तीन बार देखेंगे तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। फर्स्ट जो आपने किया वो कंठ का पूरा यूज किया होगा आपने, गले का, ठीक है। देन उसके आगे के पार्ट मतलब फाइव नंबर ये है तो उसके आगे आप फोर नंबर आता है, फोर नंबर प्लेस में आपको देखना है कि आपने प्रोनाउंस किया ई ई ए, फिर हार्ड कॉन्सोनेंट में आपने प्रोनाउंस किया च छ, सॉफ्ट कॉन्सोनेंट में आपने प्रोनाउंस किया ज झ य और य, ठीक है। एक बार प्रोनाउंस करके आप देखेंगे कि आप रियल में किस तरह से आप आरोह अवरोह करके अपने साउंड को प्रोड्यूस कर रहे हैं। हम जो एयर प्रोड्यूस हो रही है, एयर हम किस तरह से अंदर ले रहे हैं फिर बाहर निकाल रहे हैं, और कैसे टंग ऊपर के भाग में टच होकर आप ये प्रोनाउंस कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे आपने टंग को यूज नहीं किया है, पीछे के भाग के टंग को भी यूज नहीं किया, आपने डायरेक्ट कंठ का यूज किया है, ठीक है, थ्रोट का यूज किया है। यहाँ पे आपने थोड़ा सा अपने टंग को ऊपर किया पीछे से, और देन यू हैव टू प्रोनाउंस दिस वर्ड। देन आफ्टर सेलिब्रेट, दैट मीन सेलिब्रेट मतलब थोड़ा सा आगे का भाग, और दैट मीन फाइव फोर एंड दिस इज थर्ड, राइट। थर्ड भाग का आपने यूज किया है रू रू, ठीक है। मतलब कि आपने यहाँ पे किसका यूज किया, अपने टंग का यूज किया, द अपर टिप ऑफ द टंग का आपने यूज किया, रू रू ट थ ड ध अण र और श, ठीक है। ये सारा आपने यूज किया है सेलिब्रेट साउंड, दैट मीन अपने टंग का यूज करके और अपने पैलेटल का अपर पार्ट ऑफ पैलेटल का यूज करके आपने ये साउंड प्रोड्यूस किया है, दैट इज रू रू ट ख ड ध अण र एंड श, राइट। देन डेंटल, डेंटल से आपको क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पे हम कौन से पार्ट का यूज कर रहे हैं, टीथ का, राइट। आपने यहाँ पे ओनली टीथ और टिप ऑफ द टंग का यूज करके ये साउंड प्रोड्यूस किया है, एंड दैट इज रू ल और र, दिस इज संयुक्त स्वर। क्या कहेंगे इसको, आपको मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि संयुक्त स्वर क्या होता है, जहां पे आपने व्यंजन के साथ में एक स्वर का यूज किया है, तो ये है व्यंजन ल और यहाँ पे र, संयुक्त लेटर है, सॉरी संयुक्त व्यंजन नहीं है, लेटर है, मतलब यहाँ पे व्यंजन और आपने स्वर दोनों का यूज किया है, इसलिए हो गया लू, ठीक है। आपने एक बार प्रोनाउंस करके आपको देखना है प्रैक्टिकली कि ये डेंटल कैसे है, लू बोलेंगे तो आपने अपने टंग टिप ऑफ द टंग को टिप के साथ में टच करके बोला है, इसलिए ये हो गया लू। देन त, त प्रोनाउंस इट त थ द ध न ल और श, ठीक है। इस सब में आपने सेकेंड प्लेस, अपने माउथ के सेकेंड प्लेस का यूज करके आपने इसको, ये सारे लेटर्स को प्रोनाउंस किया है, एंड दैट इज डेंटल और अपर पार्ट ऑफ द पैलेट। देन लैबियल, लैबियल दैट मीन लिप्स, यूज ऑफ लिप्स। अगर आप लिप्स का यूज करके जो लेटर प्रोनाउंस कर रहे हैं, यू आर गोइंग टू यूज द लेटर्स विद द यूज विद द हेल्प ऑफ लिप्स, दैट इज लैबियल साउंड एंड लैबियल लेटर, दीज आर ऊ, ठीक है। आपके लिप्स में ऊ आपने बोला, अगर आप ऐसे करके नहीं बोलोगे तो आप ऊ बोल ही नहीं पाओगे, ऊ फिर ऊ बड़ा ऊ, ओ औ, राइट। लिप्स को आपने ओ की शेप में बनाया तब आपका ऊ ऊ और ओ औ, राइट। प्रोनाउंस कीजिए घर पे प्रैक्टिकली दो तीन बार की करेंगे तो आपको ये पूरा क्लियर हो जाएगा, इट्स वेरी इजी पीपल, बाय द प्ले साउंड बाय द वोवेल सॉफ्ट हार्ड कॉन्सोनेंट सॉफ्ट एंड हार्ड, इट इज वेरी इजी, राइट। देन ओके, विदाउट यूजिंग योर लिप्स यू कैन प्रोनाउंस दिस लेटर प,
जस्ट डू इट वन. नो यू कांट. क्यों आपने क्यों प्रोनाउंस नहीं किया? क्योंकि यहाँ पे आपको दोनों लिप्स को टच करके ही ये लेटर आप बोल सकते हो. इसलिए हमने एक्टिविटी वन और टू में ये ऐसा ही क्वेश्चन पूछा था कि आप ये प्रोनाउंस क्यों नहीं कर पाओगे, बिकॉज इट इज द यूज ऑफ द लिप्स. विदाउट द यूजिंग ऑफ लिप्स वी कांट प्रोड्यूस दिस लेटर प फ ब भ म व, राइट. ये सारे लेटर्स आपको प्रोनाउंस करने आते हैं, लेकिन हमें उसका प्लेस नहीं मालूम. प्लेस हमें जानना जरूरी है. एंड दिस थिंग्स आर आल्सो यूज्ड इन हिंदी, इंग्लिश एंड संस्कृत एंड गुजराती आल्सो. तो ये सारे साउंड एक जैसे होते हैं. सारे लेटर हमने बताया था कि संस्कृत में से जो भी लैंग्वेज है वो सारे संस्कृत में से ही आए हैं. तो आपको ये लेटर जिस हिसाब से संस्कृत में मिलेंगे, वैसे ही साउंड प्रोडक्शन भी दूसरे लैंग्वेजेस में आपको मिलेंगे. तो आपको ये सारा लर्न करना है. यहाँ पे आपको श श और स दिख रहा है, इसे हम उष्म व्यंजन कहते हैं. क्या कहते हैं? उष्म. बिकॉज इफ यू आर गोइंग टू प्रोनाउंस दिस लेटर यू फील सम एनर्जी. ठीक है, कुछ हमारे टिप में, टिप ऑफ द टंग में कुछ एयर का जो प्रोडक्शन होता है उसमें थोड़ी ऊर्जा आती है. ऊर्जा का मतलब होता है उष्म. इसलिए हम इसे उष्म व्यंजन भी कहते हैं. क्या कहते हैं? उष्म व्यंजन. ठीक है, और ह इसको बोलते हैं महाप्राण. ये सिर्फ एक कॉलम में है ह, क्योंकि सबसे ज्यादा अगर हम वॉइस और ताकत लगाते हैं जो वर्ड बोलने में, वो होता है ह. ठीक है, महाप्राण कहते हैं क्योंकि हम सबसे ज्यादा वायु इसी में यूज करते हैं, ह को प्रोनाउंस करते हैं. ठीक है, तो दिस इज द ह एंड प्रोडक्शन ऑफ द प्लेस ऑफ महाप्राण, इट्स कॉल्ड महाप्राण. ठीक है, तो आपको ये गुटुरा, पैलेटल, सेरेब्रेट, डेंटल एंड लाइटल साउंड याद करना है. सारे उसकी प्लेसेस याद करने हैं, वर्णस्थानिक है, वोवेल और कॉन्सोनेंट लर्न करना है ठीक से. ओके, राइट दिस टेबल इन योर नोटबुक एंड लर्न इट वेल. थैंक यू.